एक सुंदर जंगल के किनारे तोते का परिवार रहता था। पिता टोटू, माँ तोती और दो छोटे बच्चे चीकू और मीना। हर साल दिवाली पर इंसान गांव में जाते, वहां रंग बिरंगी रोशनी और पटाखे जलाते। तोते का परिवार सोचता, क्यों ना हम भी पटाखों की दुकान लगाएं। इस बार उन्होंने बहुत मेहनत की। सूखे पत्तों से पटाखों के खोल बनाए, फूलों की पंखुड़ियों से रंग भरे और टहनियों के बारूद जैसे दानों से छोटे छोटे फटाफट पटाखे तैयार किए। जब दिवाली आई, तोते का परिवार खुशी खुशी अपनी दुकान लगाता है। एक छोटी सी झोपड़ी के बाहर बोर्ड लगा है, टोटू पटाखा स्टोर, जंगल की सबसे चमकदार दिवाली। लेकिन उस दिन कोई नहीं आया, न बंदर, न गिलहरी, न मोर। सब अपने अपने घरों में व्यस्त थे। पूरा दिन बीता, एक भी पटाखा नहीं बिका। तोते के बच्चे उदास होकर बोले, पापा, अब हमारी दिवाली कैसे होगी। टोटू चुप था, उसकी आंखों में आंसू थे। माँ तोती बोली, बेटा, सच्ची दिवाली दिल की होती है, पैसों की नहीं। उसी समय हल्की हवा चली और अचानक एक सुंदर स्त्री वहां आई। सफेद साड़ी, सुनहरी आभा और मुस्कुराता चेहरा। वो बोली, बेटा, मुझे तुम्हारे सारे पटाखे चाहिए। टोटू बोला, लेकिन कोई तो नहीं खरीद रहा था। वो मुस्कुराई, कभी कभी मेहनत की कीमत देर से मिलती है। उन्होंने सारे पटाखे खरीदे और जैसे ही गई, हवा में खुशबू फैल गई। तोते के परिवार ने देखा, उनके आसपास हजारों छोटे छोटे दीपक जल उठे। माँ तोती बोली, ये तो माँ लक्ष्मी थी। चारों तोते खुशी से गले मिले और उस रात उन्होंने अपनी दुकान की छोटी सी रोशनी से पूरा जंगल चमका दिया। फिर भी किसी ने माँ लक्ष्मी के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया। अगर आपने कभी दिवाली मनाई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें।